अस्सलाम वालेकुम, साद इज़ हियर एंड यू आर वाचिंग द विस्लिंग गाय। आज की वीडियो है अनबॉक्सिंग पे और मैंने अली एक्सप्रेस से अपने एयरपोर्ट्स मंगवाए थे और फाइनली ये आ चुके हैं। और फर्स्ट ऑर्डर के डिस्काउंट के बाद मुझे पड़े हैं $0.4 के, जो कि ऑलमोस्ट 70 रुपीज़ के लगभग बनते हैं। तो आज मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके जाऊँगा और इसकी क्वालिटी आपको चेक करवाऊँगा कि यहाँ पे लोकल मिलने वाले एयरपोर्ट से ये किस हद तक मुख्तलिफ है। जैसे वैसे मैं पर्सनली बताता चलूँ तो अली एक्सप्रेस पे जो मेरा शॉपिंग अपनी अनबॉक्सिंग की वीडियो और साथ अपनी जो विस्लिंग मेलोडीज़ की वीडियोस हैं वो अपलोड करता रहूँगा। अपना ख्याल रखिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।